Hello students, welcome back to our next class, and today's topic is business services. This is a new chapter for class 11th. Student, in previous classes or in previous chapters we studied about commerce. What is commerce? So in the commerce we studied about trade and auxiliaries to trade. So basically trade means to exchanging the product or services to anyone. तो ये ट्रेड था. आफ्टर दैट वी स्टडीड अबाउट ऑक्सिलरीज टू ट्रेड, मीन्स द हेल्पिंग हैंड ऑफ द ट्रेड और हेल्पिंग हैंड ऑफ दैट बिजनेस. तो दैट ऑक्सिलरीज टू ट्रेड इज ऑल्सो नोन एज बिजनेस सर्विसेज. इट मीन्स कि विदाउट ऑक्सिलरीज टू ट्रेड और विदाउट बिजनेस सर्विसेज अ बिजनेस कांट रन एनी मोर. ओके स्टूडेंट, मीन्स कि विदाउट बिजनेस सर्विसेज, बिना बिजनेस सर्विसेज के कोई भी बिजनेस आपका रन करने में बिल्कुल भी एबल नहीं है. वाई? बिकॉज कि आप प्रोडक्ट को प्रोड्यूस कर लिए, यू जस्ट प्रोड्यूस द प्रोडक्ट एंड यू पीपल डोंट हैव एनी नॉलेज ऑफ दैट प्रोडक्ट, सो हु कैन बाय दैट और हाउ कैन बाय दैट प्रोडक्ट. तो कैसे वो खरीदेंगे? तो इसके लिए हमें यूज करना पड़ता है बिजनेस सर्विसेज का. बिजनेस सर्विसेज आर वेरी इंपॉर्टेंट फैक्टर फॉर द बिजनेस और फॉर द ट्रेड. तो स्टूडेंट, ये था बिजनेस सर्विसेज. थोड़ा सा छोटा सा आपको एक्सप्लेनेशन. आइए हम देखते हैं कि क्या होता है बिजनेस सर्विसेज. लेट्स कम एंड सी वन बाय वन, टॉपिक बाय टॉपिक. सो स्टूडेंट, हियर इज योर टॉपिक दैट बिजनेस सर्विसेज एंड व्हाट इट सेज. It says it has already been stated that commerce consists of. It has already stated that commerce consists of. अभी हमने बताया commerce consists of what? Trade. कॉमर्स में क्या चीज आती है? कॉमर्स में आता है हमारा ट्रेड. और क्या आता है? एंड ऑक्सिलरीज टू ट्रेड. व्हाट इज द मीन्स ऑफ ऑक्सिलरीज टू ट्रेड? अभी ये मेन है हमारा. ऑक्सिलरीज टू ट्रेड स्टूडेंट मीन्स helping hand. You can say the helping hand. Or helping hand of whom? Helping hand of your commerce or your business or your trade. Helping hand है हमारे किसका? business का. Next, auxiliaries और aids. Auxiliaries means aids, means कि जो business services या जो भी services हमारे business में अलग से जुड़ी होती हैं. तो auxiliaries और aids to trade, इसको हम aids to trade भी कहते हैं. Either I can say or you can say that auxiliaries to trade or you can say aids to trade. फिर refer to the activities. क्या किसके रिफर करता है? एक्टिविटी से. आगे बात, बिजनेस सर्विसेज मींस एक्टिविटी विच वी डू फॉर द ग्रोथ और डू फॉर एक्सपेंशन और डू फॉर द रनिंग ऑफ आवर बिजनेस. हमारे बिजनेस को चलाने के लिए, उसके एक्सपेंशन के लिए हम जो एक्टिविटी करते हैं दैट आर नोन एज auxiliaries to trade or we can say that business services. तो activities related to the buying and selling of गुड्स एंड सर्विसेज. हम जो बाइंग एंड सेलिंग करते हैं गुड्स और सर्विसेज का, उसमें जो भी एक्टिविटी हमारी रिलेटेड होती है दैट आर एड्स टू ट्रेड. नेक्स्ट, दीज ऑक्सिलरीज टू ट्रेड आर ऑल्सो known as business services. अभी हमने कई बार बोला कि इसी auxiliaries to trade को we say the business services means what? It's provide us service. हमें ये सर्विस प्रोवाइड करता है. कैसी सर्विस प्रोवाइड करता है? For the better और for the enhancement और our business. हमारे betterment के लिए, हमारे enhancement के लिए. For what betterment? For betterment of our business. और फैसिलिटीज मीन्स यू कैन से दैट बिजनेस सर्विसेज और फैसिलिटी प्रोवाइड करता है. नेक्स्ट, दीज सर्विसेज आर एसेंशियल. हियर आर द की पॉइंट. एसेंशियल और इंडिस्पेंसेबल, मतलब कि हम इसको, ये दीज सर्विसेज आर वेरी एसेंशियल, ये एसेंशियल हैं, हम इसको निग्लेक्ट नहीं कर सकते हैं किसी भी टर्म में. फॉर द स्मूथ फ्लो ऑफ ट्रेड मीन्स, आया वही बात कि हमें अपने बिजनेस को बिल्कुल स्मूथली फ्लो करने के लिए हम इन सर्विसेज को या इन एड्स टू ट्रेड को या फिर बिजनेस फैसिलिटीज को हम इंडिस्पेंसिबल नहीं कर सकते हैं, हम इनको निग्लेक्ट नहीं कर सकते हैं. बिकॉज हमें स्मूथ फ्लो चाहिए किसका? अपने बिजनेस का. एक्सपेंशन चाहिए किसका?
of our business, we want the expansion, we want the growth of our business, so we need these business services. So the smooth flow of trade and industry means कि जो ट्रेड है, जो इंडस्ट्री है, अब इंडस्ट्री क्यों है भाई, तो इंडस्ट्री में ही तो हमारा ट्रेडिंग होता है, इंडस्ट्री में ही तो हमारा प्रोडक्शन का प्रोसेस होता है, इंडस्ट्री से ही तो हमारी सारी चीजें निकल के बाहर आती हैं। दैट जेनेटिक इंडस्ट्री, प्रोडक्टिव इंडस्ट्री, सारी चीजें आपने पढ़ी हैं। तो इंडस्ट्री से भी हमारी इंडस्ट्री से भी हमारी बाइंग एंड सेलिंग एंड प्रोडक्शन का प्रोसेस जुड़ा होता है। तो वी नीड द बिजनेस सर्विसेज इन आवर ट्रेड and industry also. Next, the example of business services means कि अब business services के example क्या हो सकते हैं, what are the business services, or we just see the business services, what are the services which help for our business, हमारे business में क्या services help कर सकती हैं। तो that services are, first we see banking. Yes, obviously student, why banking is important or why banking is a business services, because बैंकिंग इज वॉट, इन माई वर्ड्स, बैंकिंग इज अ मनी मैनेजमेंट सिस्टम। अभी हम आगे बात करेंगे फुल ऑफ ऑन आपकी सारी चीजों के बारे में, बैंकिंग, इंश्योरेंस, वेयर हाउसिंग, सब के बारे में बात करेंगे। तो व्हाट इज बैंकिंग, वी नीड अ बैंकिंग सिस्टम बिकॉज कि बिजनेस इज वेरी वास्ट, बहुत दूरी तक फैला रहता है। एंड इफ यू थिंक आप किसी स्टेट में बैठे हुए हैं, इट मीन्स कि आपका जो बिजनेस है इट सिचुएटेड इन, सपोज दैट दिल्ली में सिचुएटेड है, एंड यू आर डीलिंग विद द मुंबई दैट बिजनेसमैन, तो वहां से अब पैसा आपके पास कैसे आएगा, पैसा क्या वो मुंबई वाला पर्सन आपको देने जाएगा या फिर आप खुद उससे लेने जाएंगे, तो उसमें क्या होगा, बहुत सारा टाइम बैरियर होता है और बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं। तो दैट वाई देयर कम्स बैंकिंग के थ्रू हमने ई बैंकिंग कर दिया, हमने आपके अकाउंट में पैसा डिपॉजिट कर दिया जिससे आपके पास इजीली पैसा आ गया। तो मींस बैंकिंग हेल्प कर रहा है हमारे बिजनेस को, दिस मींस द बिजनेस सर्विस, इस तरह से हेल्प करते हैं। नेक्स्ट है आपका इंश्योरेंस, आगे बात करेंगे इन सब के बारे में। ट्रांसपोर्टेशन, वेयर हाउसिंग, एडवर्टीजमेंट, बहुत बड़ा फैक्टर होता है आपके बिजनेस सर्विसेज का, दैट इज एडवर्टीजमेंट। एंड कम्युनिकेशन तो बिल्कुल ही मस्ट है, बिकॉज विदाउट कम्युनिकेशन यू कांट डील विद योर बिजनेस और योर बिजनेस पर्सन। आप विदाउट कम्युनिकेशन के किसी भी बिजनेस पर्सन से, किसी भी कस्टमर से, किसी से भी आप डील ही नहीं कर सकते हैं। तो दीज आर द बिजनेस सर्विसेज। सो आपने स्टूडेंट देखा व्हाट आर द बिजनेस सर्विसेज, मीन्स की that services which help or which give help or give expansion or give growth to our business in very smooth manner, so that is known as business services. Without business services, our business, we can't assume our business as growth mode. तो business services के without हमारी सारी चीजें, हमारा सारा business बिल्कुल incomplete सा point है। सो स्टूडेंट, आई थिंक कि आपको बिजनेस सर्विसेज कंफर्म हुआ होगा। लेट्स मूव टू द नेक्स्ट वन, दैट आर द नेचर ऑफ बिजनेस सर्विसेज, और यू कैन से दैट कैरेक्टरिस्टिक ऑफ बिजनेस सर्विसेज। सो स्टूडेंट, कम एंड सी द वन बाय वन द पॉइंट्स, व्हाट आर दे पॉइंट्स सेइंग। सो स्टूडेंट, first one is intangibility. You are commerce student, you know that there are two types of asset, that is intangible and tangible. Intangible means कि जिसको हम we can't touch them, we can't see them, we can't smell them, or we can't feel them. So that are the intangible. And tangible means कि we can touch, we can feel, we can smell, we can see. So that are the tangible ones. तो intangible means invisible, you can say invisible. तो invisibility means business services जो होते हैं वो invisible होते हैं. How? That cannot be seen, touched or smell. Means कि कैसे बिजनेस सर्विसेज इनविजिबल होते हैं, यू ओनली फील द एक्सपीरियंस और यू कैन ओनली फील द रिजल्ट ऑफ बिजनेस सर्विसेज। इट मीन्स कि दिस सर्विस बैंकिंग, तो बैंकिंग की जो सर्विस है आपके ने नहीं देखा, यू कांट सी कि कैसे पैसा बैंक में डिपॉजिट करने के बाद कैसे पैसा आपके पास आ गया। मीन्स कि आपके मुंबई वाले जो कस्टमर थे उन्होंने पैसा मुंबई से डिपॉजिट किया आपके अकाउंट में, और वो पैसा कैसे आपके अकाउंट में आ गया, यू आर नॉट एबल टू सी ऑल द प्रोसेस, कैसे वो पैसा आपके पास आया, बट यू फील द एक्सपीरियंस और बट यू फील द रिजल्ट ऑफ दैट कि आपके पास वो पैसा आ गया।
you receive that money, that is the result of business service. means कि business service को हम तो ना देख सकते हैं, ना टच कर सकते हैं, ना हम उसको स्मेल कर सकते हैं, तो दैट इज बिजनेस सर्विसेज. मीन्स कि बिजनेस सर्विसेज इज इंटेंजिबल. सो स्टूडेंट आई थिंक कि आपको ये चीज समझ में आई होगी. नेक्स्ट वन इज योर inconsistency. What is the means of inconsistency? Consistency means in sequent way or in sequence way, and inconsistency means there is no sequence. आपके पास कोई सीक्वेंस नहीं होता है कि हमें वर्क को एक सीक्वेंस में करते जाना है, मींस एक टाइप से हमें वर्क को करते जाना है. तो बिजनेस सर्विसेज इज कंसिस्टेंट. व्हाई इनकंसिस्टेंट? सो दैट सी डिफरेंट कस्टमर्स हैव, देखो डिफरेंट कस्टमर्स हैव डिफरेंट डिमांड्स. मींस कि अलग अलग बिजनेस की, अलग अलग कस्टमर्स की अलग अलग डिमांड होती हैं, एंड एक्सपेक्टेशंस, और उनकी डिमांड और एक्सपेक्टेशंस अलग अलग होती हैं. सो वी गिव देम अ सर्विस इन ऑन दैट व्यू ऑन व्हाट आर कस्टमर्स डिमांड और आर बिजनेस डिमांड. मींस कि किसी को ट्रांसपोर्ट चाहिए, किसी को मोबाइल फोन चाहिए, किसी को बैंकिंग की सर्विस चाहिए. सो इनकंसिस्टेंसी है. मींस कि आपके पास सीक्वेंस नहीं है कि आप सिर्फ यही चीज प्रोवाइड कर रहे हैं. मींस कि बिजनेस सर्विसेज जो होता है वो इनकंसिस्टेंट होता है. सो स्टूडेंट आई थिंक कि आपको ये क्लियर हो गया होगा. इनकंसिस्टेंसी मींस कि वो इनकंसिस्टेंट होता है. आपकी कंसिस्टेंसी नहीं होती है कि आप एक ही जैसा सर्विस बार बार आप प्रोवाइड करेंगे. आपको बार बार अलग अलग जैसा कस्टमर आपके पास आएंगे, वो जैसा डिमांड करेंगे, यू हैव टू सर्व देम ऑन दैट बेसिस. ओके, clear is student. Next one is your inseparability. What is the means of inseparability? Production and consumption are performed simultaneously. इसका मीन्स क्या हो गया स्टूडेंट? इसका मीन्स ये हो गया कि जो आपका प्रोडक्शन है एंड जो आपका कंजम्पशन है वो प्रोसेस बाय प्रोसेस चलता है, अलग अलग वो परफॉर्म होता है. इट मीन्स कि आपका प्रोडक्शन, आपने किसी भी प्रोडक्ट का आज किया तो यू कांट थिंक और यू कांट एज्यूम कि आपका प्रोडक्ट आपने आज प्रोड्यूस किया और वो आज ही के आज मार्केट में सेल हो जाए थ्रू द बिजनेस सर्विसेज, थ्रू द यूज ऑफ बिजनेस सर्विसेज. नहीं स्टूडेंट, ऐसा नहीं होता है. बिजनेस सर्विसेज यूज करके आप उसको सेल आउट कर सकते हैं, आप उसको कंजम्पशन के लिए कंज्यूमर के पास तक सेंड कर सकते हैं, बट नॉट इन फ्रीक्वेंट मैनर कि आज ही प्रोडक्शन किया और आज ही आपने उसको सेल आउट कर दिया. तो ये आपका इनसेपरेटेबिलिटी हो जाती है कि सेपरेट नहीं होता है, बिल्कुल अलग अलग प्रोसेस हो जाते हैं आपके प्रोडक्शन एंड कंजम्पशन. इट मींस कि जो आपने प्रोडक्शन आज किया, जैसे कार है तो आज आपने कार का प्रोडक्शन किया एंड यू थिंक कि हमने एडवर्टीजमेंट किया, हमने एडवर्टीजमेंट किया, हमने उसके सेल्स प्रमोशन की, हमने उसमें बहुत सारे बिजनेस सर्विसेज को इंक्लूड किया और वो कार आज के आज कस्टमर तक पहुंच जाए, तो दिस इज इम्पॉसिबल. सो दैट्स व्हाई इनसेपरेबिलिटी होती है. दो बिजनेस सर्विसेज जो हैं आपके प्रोडक्शन और कंजम्पशन में इनसेपरेबिलिटी लेके आता है. वो बिल्कुल अलग अलग सेपरेट थिंग्स होती हैं. प्रोडक्शन एक अलग सेपरेट थिंग होगा और कंजम्पशन एक अलग सेपरेट थिंग होगा. यू कांट एज्यूम कि यू कांट एक्सपेक्ट कि आपने आज प्रोडक्शन करके आज ही आज उसको प्रोडक्शन करके बिजनेस सर्विसेज का यूज करके आप उसको मार्केट में सेल आउट कर दें. तो दिस इज स्टूडेंट नॉट पॉसिबल. सो आई थिंक कि आपको ये क्लियर हो गया होगा. कम टू द नेक्स्ट पॉइंट, दैट इज inventory less or inventory loss. You can say both inventory loss or inventory less. What it means? Services can't be stored for future use or performed earlier to be consumed at a later date. इसका क्या मतलब हो गया स्टूडेंट? इसका मतलब ये हो गया कि that it is simply saying that सर्विसेज कांट बी स्टोर्ड और सर्विसेज कांट बी यूज इन अ एडवांस मैनर. हम उसको ना एडवांस में यूज कर सकते हैं ना तो स्टोर कर सकते हैं. व्हाई? व्हाट इज द प्रॉब्लम? बिकॉज कि आप किसी भी चीज को, जैसे आप एग्जाम्पल ले लीजिए ट्रांसपोर्ट का, दैट इज एरोप्लेन सर्विस. अब एरोप्लेन सर्विस में क्या होगा स्टूडेंट कि कभी कभी एरोप्लेन सर्विसेज में सीटें खाली हो जाती हैं. मींस कि सीटें फुल नहीं हो पाती हैं जितनी हमें ज़रूरत होती है, जितनी भी सीटें हमारे एरोप्लेन्स में होती हैं, फ्लाइट्स में होती हैं. अब क्या हम उन ब्लैंक सीट्स को रिजर्व कर सकते हैं? क्या उनको स्टोर कर सकते हैं कि जब हमारा पीक टाइम आएगा? कभी कभी पीक टाइम आता है, बहुत ज़्यादा भीड़ आ जाती है, बहुत ज़्यादा रश आ जाती है, बिल्कुल भी सीट हमारे पास ब्लैंक नहीं होती है और हमारे पास ऑर्डर्स पे ऑर्डर आते रहते हैं. तो क्या हम ऐसा कर सकते हैं कि जो लास्ट डेज में हमारे सीट्स जो ब्लैंक गए थे उन सीट्स को हम अब यूटिलाइज कर लें?
नहीं कर सकते हैं स्टूडेंट। तो मीन्स की जो सर्विसेज हैं दैट सर्विसेज कांट बी स्टोर्ड, या फिर हम उनको फ्यूचर के लिए यूज कर लें कि फ्यूचर में यूज कर लिया, या जस्ट वी दैट यूज्ड इट और वी कंज्यूम दैट सर्विसेज इन अर्ली डेज कि अब वो हम फ्यूचर में हमारे काम आ जाएगा। तो हम ऐसा भी नहीं कर सकते हैं कि हमने उसको फ्यूचर का जो हमारा सर्विस है, अपने फ्यूचर की सर्विसेज को हमने अभी पूरा का पूरा कंज्यूम कर लिया और बस हमारा काम खत्म, अब फ्यूचर में हमें वो चीज़ नहीं करनी पड़ेगी या उस सर्विस को नहीं कंज्यूम करना पड़ेगा। नो स्टूडेंट, ऐसा नहीं हो सकता है। सो स्टूडेंट, हमें अपने सर्विसेज को तभी यूज करना पड़ता है या तभी हम उसको यूज कर सकते हैं व्हेन वी आर इन रिक्वायर्ड कंडीशन। तो जब हम रिक्वायर्ड कंडीशन में होंगे तभी हम अपनी सर्विसेज को यूज कर सकते हैं, ना कि हमने सर्विसेज को बचा के रख लिया बाद में यूज करने के लिए, या फिर हमने फ्यूचर की सर्विसेज को यूज कर लिया अपने फ्यूचर की चीजों के लिए। तो ऐसा कभी पॉसिबल नहीं हो सकता है। तो आई थिंक स्टूडेंट कि आपको ये पॉइंट क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट पॉइंट स्टूडेंट, दैट इज इन्वॉल्वमेंट। व्हाट इज इन्वॉल्वमेंट? पार्टिसिपेशन ऑफ द कस्टमर इन द सर्विस डिलीवरी इज मस्ट। मीन्स कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक होता है, या यू कैन से इट इज वेरी इंपॉर्टेंट नेचर ऑफ योर बिजनेस सर्विसेज। व्हाई? बिकॉज कि जो कस्टमर होता है उसके विदाउट यू कांट डू द बिजनेस सर्विसेज, बिकॉज कि जो कस्टमर होता है उसकी रिक्वायरमेंट्स अलग अलग होती हैं और कस्टमर का इन्वॉल्वमेंट आपके साथ जरूरी है। बिकॉज जब कस्टमर अपनी रिक्वायरमेंट्स को, अपनी फीलिंग्स को, अपनी चीज़ों को आपसे शेयर करेगा तो आप उसके अकॉर्डिंग एक बिजनेस सर्विसेज आप उसको प्रोवाइड करेंगे। तो कस्टमर टू कस्टमर, अभी हमने देखा था कि दिस पॉइंट इनकंसिस्टेंसी, कस्टमर हैव डिफरेंट डिमांड्स एंड एक्सपेक्टेशंस। तो वही चीज सेम टू सेम यहाँ पे होती है। पर कस्टमर का डिमांड एंड एक्सपेक्टेशंस अलग अलग होता है। तो कस्टमर का इन्वॉल्वमेंट हमारे साथ बिजनेस सर्विसेज में जरूरी होता है। जब कस्टमर हमारे साथ इन्वॉल्व होंगे देन दे डिमांड फ्रॉम अस, कस्टमर जस्ट टेल देयर रिक्वायरमेंट फॉर टू अस। तो हमें जब कस्टमर रिक्वायरमेंट अपनी बताएंगे, अपनी डिमांड करेंगे, सो वी मॉडिफाई और सो वी गिव द सर्विस अकॉर्डिंग टू द कस्टमर। तो कस्टमर के अकॉर्डिंग फिर हम सर्विस उनको प्रोवाइड करते हैं। तो दैट इज आवर इन्वॉल्वमेंट। तो आई थिंक स्टूडेंट कि आपको बिजनेस सर्विसेज क्लियर आउट हो गया होगा, आपको नेचर ऑफ बिजनेस सर्विसेज क्लियर आउट हो गया होगा। सो स्टूडेंट, नेक्स्ट मूव टू द नेक्स्ट पॉइंट। So student, here is your next point, that is types of services. So there are student 3 types of services. First is business service, second is social service, and third is personal service. So what is business service, what is social service, what is personal service? Business service means which services help to do the business, that is business services, to achieve the business goal, so that is business services. What are social services? So social services are that services which we do for objectives, which we do to attain the objectives of the society or to our peoples. So हमारी सोसाइटी और पीपल्स के लिए जो हम वर्क करते हैं दे आर नोन एज सोशल सर्विसेज। थर्ड इज पर्सनल सर्विसेज। तो व्हाट इज पर्सनल सर्विसेज? पर्सनल सर्विसेज मीन्स डिफरेंट डिमांड, so third one is personal services. Personal services means that service which demanded by the different customers and we just serve the customer in different ways. So that is personal services. Student, हमें यहाँ पे social services और personal services के बारे में नहीं बात करनी है. We are here for discussing the business services. तो आइए देखते हैं what is the business services. So student, let's check one by one. So student, there is business services. What is business services? Business services are those services, business services are those services which are used by business enterprises for the conduct of their activity. Means conduct of their activity. हम उनकी एक्टिविटी, किसकी एक्टिविटी? अपने बिजनेस की एक्टिविटी को कंडक्ट करने के लिए जिन सर्विसेज का यूज करते हैं दे आर नोन एज बिजनेस सर्विसेज। मीन्स जो हमारी ग्रोथ, हमारे बिजनेस की ग्रोथ, हमारे बिजनेस की ऑब्जेक्टिव्स को अटेनमेंट करने के लिए, हमारे बिजनेस की ऑब्जेक्टिव्स को अटेन करने के लिए जो हम एक्टिविटी करते हैं दैट एक्टिविटीज आर नोन एज बिजनेस सर्विसेज। उनको उस बिजनेस को हेल्प करने के लिए, बेसिकली बिजनेस को हेल्प करने के लिए जो हम सर्विसेज देते हैं दैट आर बिजनेस सर्विसेज। एग्जांपल दैट बैंकिंग, इंश्योरेंस, ट्रांसपोर्टेशन एक्सेट्रा। तो हमने बिजनेस सर्विसेज देख लिया स्टूडेंट। व्हाट आर बिजनेस सर्विसेज? डिफरेंट बिजनेस को डिफरेंट सर्विसेज से हम इंक्लूड कर सकते हैं। डिफरेंट बिजनेस में रिक्वायर्ड डिफरेंट सर्विसेज। सो
स्टूडेंट आई थिंक कि आपको बिजनेस सर्विसेज समझ में आ गया होगा. लेट्स मूव टू द नेक्स्ट पॉइंट, दैट इज डिफरेंस बिटवीन सर्विसेज एंड गुड्स. तो व्हाट आर द डिफरेंस बिटवीन सर्विसेज एंड गुड्स? हियर आर द सम पॉइंट्स, जस्ट सी वन बाय वन. वन इज बेसिस. इन द बेसिस व्हाट आर नेचर. तो कैसा होता है नेचर? तो सर्विसेज का नेचर क्या होता है? एन एक्टिविटी और प्रोसेस. मीन्स सर्विस जो होती है वो या तो एक एक्टिविटी होती है और देयर इज अ प्रोसेस. तो लाइक ट्रांसपोर्टेशन मीन्स ट्रांसपोर्टेशन मीन्स कि हम किसी भी चीज का यूज करके, किसी भी व्हीकल का यूज करके हम ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं अपने आप को वन प्लेस से दूसरे प्लेस पे, तो दैट इज सर्विस. नेक्स्ट वन इज, तो वो इंटेंजिबल है, वो दिखाई नहीं देती है. नेक्स्ट वन इज अ फिजिकल ऑब्जेक्ट. और जो गुड्स होता है दैट इज फिजिकल ऑब्जेक्ट, आप सभी लोगों को पता है. और एग्जांपल ट्रक. तो हमने ट्रक का यूज किया, दैट इज गुड्स, और उसका यूज करके हम एक प्लेस से दूसरे प्लेस तक अपनी सर्विसेज को, अपनी प्रोडक्ट्स को डिलीवर किए, दैट इज ट्रांसपोर्टेशन. ओके स्टूडेंट, नेक्स्ट वन इज इंटेंजिबिलिटी. मीन्स ऑफ इंटेंजिबल अभी बताया था आपको. नेक्स्ट हम देखते हैं सर्विसेज जो है इंटेंजिबल होती हैं. आर सर्विसेज आर इंटेंजिबल. व्हाई? बिकॉज वी कांट सी, वी कांट फील और वी कांट टच द सर्विसेज, तो दैट इज इंटेंजिबल. लाइक डॉक्टर ट्रीटमेंट. डॉक्टर की ट्रीटमेंट को हम देख नहीं पाते हैं, हम छू नहीं पाते हैं, हम टच नहीं करते हैं, बस उनको, उनकी जो सर्विस उन्होंने ट्रीटमेंट किया उसके बाद हम ठीक हो गए, दैट इज रिजल्ट, वी फील द रिजल्ट. नेक्स्ट वन इज गुड्स. गुड्स जो होता है वो टेंजिबल होता है, लाइक मेडिसिन. अब जो डॉक्टर ने हमें ट्रीटमेंट करने के बाद मेडिसिन हमें लिखा, दैट इज टेंजिबल. हम मेडिसिन को छू सकते हैं, फील कर सकते हैं, उनको खाते हैं, तो दैट इज टेंजिबल, वो गुड्स हो गया. नेक्स्ट स्टूडेंट, इन्वेंट्री. इन्वेंट्री अभी बात हुई थी, वो कैन नॉट बी केप्ट इन स्टॉक. हम सर्विसेज को स्टॉक में नहीं रिजर्व करके रख सकते हैं. लाइक जर्नी एक्सपीरियंस. हम कहीं पे जर्नी गए, हमने कहीं पे ट्रैवल किया, वहां का जो एक्सपीरियंस था, वी कांट स्टोर दैट एक्सपीरियंस. ओके. एंड गुड्स. गुड्स में क्या करेंगे? कैन बी केप्ट इन स्टॉक. गुड्स को जो है हम स्टॉक में रख सकते हैं. लाइक टिकट्स. हम वहां पे कहीं पे भी गए, जर्नी किया, उसका एक्सपीरियंस को हम स्टोर करके नहीं रख सकते हैं, बट वी कैन स्टोर द टिकट्स. हमने उसके टिकट्स को स्टोर करके रख लिया, मींस दैट इज गुड्स. तो स्टूडेंट आई थिंक कि आपको क्लियर हो रहा होगा व्हाट इज सर्विस एंड व्हाट आर गुड्स. तो नेक्स्ट वन इज इनकंसिस्टेंसी. व्हाट इज द मीन्स ऑफ इनकंसिस्टेंसी? अभी हम लोगों ने डिस्कस किया था इन नेचर ऑफ बिजनेस सर्विसेज में. तो डिफरेंट कस्टमर हैविंग डिफरेंट डिमांड्स. अलग अलग कस्टमर के अलग अलग डिमांड होते हैं, दिस इज द इनकंसिस्टेंसी. लाइक मोबाइल सर्विसेज. अब हर कस्टमर का अलग अलग डिमांड होता है, दैट इज मोबाइल सर्विसेज. मीन्स कि किसी को नेट पैक चाहिए, किसी को कॉलिंग पैक चाहिए, किसी को अदर एसएमएस पैक्स चाहिए. तो डिफरेंट कस्टमर डिफरेंट डिमांड, दैट इज इनकंसिस्टेंसी. एंड इन गुड्स डिफरेंट कस्टमर गेटिंग स्टैंडर्डाइज्ड डिमांड फुलफिल्ड. मीन्स अलग अलग कस्टमर की सिर्फ एक डिमांड होती है, मीन्स कि अलग अलग कस्टमर की एक स्टैंडर्ड डिमांड होती है जिसको हम फुलफिल कर देते हैं, दैट इज इन गुड्स मोड. लाइक मोबाइल फोन्स. मीन्स कि सभी कस्टमर की एक डिमांड है, दैट इज मोबाइल फोन, और मोबाइल फोन उनको एक डिमांड हम लोगों ने गुड्स के रूप में फुलफिल कर दिया, दैट्स इट. और हर कस्टमर का अलग अलग रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग अलग अलग डिमांड है, दैट इज इनकंसिस्टेंसी. तो स्टूडेंट आपको टाइप्स ऑफ सर्विसेज में समझ में आया होगा. देयर आर 3 टाइप्स ऑफ सर्विसेज, दैट फर्स्ट इज बिजनेस सर्विस, सोशल सर्विस एंड पर्सनल सर्विस. सो हमें बिजनेस सर्विस पढ़ना है इस चैप्टर में, तो हमने बिजनेस सर्विस को डिस्क्राइब किया आपको, और बिजनेस सर्विसेज में बिजनेस सर्विसेज एंड गुड्स के बीच में आपको डिफरेंशिएट किया. आई थिंक कि आपको ये क्लियर हो गया होगा. सो स्टूडेंट हम अब नेक्स्ट क्लास में स्टडी करेंगे अबाउट द बैंक्स, इंश्योरेंस एंड ऑल द सर्विसेज. हम वन बाय वन देखेंगे कि व्हाट आर द बैंक्स, व्हाट आर द मेरिट्स ऑफ बैंक्स, व्हाट आर द डीमेरिट्स ऑफ बैंक, क्या होता है बैंक, कैसे काम करता है, ऑल द थिंग्स वी सी इन द नेक्स्ट क्लासेस. तो अब नेक्स्ट क्लासेस जो आएंगी दैट आर वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि उसमें आपको सारी की सारी बिजनेस सर्विसेज के बारे में ईच एंड एवरी एक्टिविटी, ईच एंड एवरीथिंग को एक्सप्लेन किया जाएगा. सो स्टूडेंट आई थिंक कि आपको ये सारी चीजें समझ में आई होंगी. सो टिल देन थैंक यू स्टूडेंट्स. और आपको अगर कोई चीज नहीं समझ में आ रही है, यू आर फ्री टू डू द कमेंट. आप कमेंट कीजिए एंड वी ट्राई टू सर्व यू इन अ बेटर मोड. तो टिल देन थैंक यू स्टूडेंट्स.